एक शहर के छोटे से पार्क में चिंटू और मिंटू नाम की दो बिल्ली रहती थीं। चिंटू थोड़ी सी शरारती थी और मिंटू बहुत सीधी साधी। पहले दिन दोनों की मुलाकात एक मछली के टुकड़े पर हुई। चिंटू ने कहा, ये मेरी मछली है। मिंटू बोली, नहीं, पहले मैंने देखी। दोनों लार नहाए वाली थीं कि अचानक एक कुत्ता भौंकता हुआ आ गया। दोनों बिल्ली दार के एक ही दरख्त के पीछे छुप गई। उस दिन के बाद दोनों समझ गई कि मिलकर रहना ज्यादा अच्छा होता है। अब रोज सुबह चिंटू और मिंटू साथ दूध पीती, कभी तितली के पीछे भागती और रात को एक ही छत पर बैठकर चांद देखती। अगर चिंटू को भूख लगती, मिंटू खाना ढूंढ लाती, और अगर मिंटू को नींद आती, चिंटू पहरा देती। शहर की सब बिल्ली कहती थीं, ऐसी दोस्ती हो तो चिंटू मिंटू जैसी।